छोटा और कितना प्यारा शब्द है। इस एक माँ शब्द में पूरी कायनात समाई है। मुझे याद है मैंने मेरी माँ को बचपन में कितना तंग किया। तुम्हें तंग करती तुम मुझे माफ कर देती। आज मैं अपनी उन सभी गलतियों की दिल से माफी भी मांग रही हूँ माँ। जहाँ कहीं भी हो मुझे माफ़ कर दोगी, ये मुझे यकीन भी है, क्योंकि माँ कभी अपने बच्चों का दुख नहीं देख सकती। मैं जानती हूँ तुम जहाँ कहीं भी हो मुझे देख रही होगी और मुझे समझ भी पा रही होगी, क्योंकि मैं एक माँ बनने के बाद ही तुम्हारे स्नेह, तुम्हारी ममता, तुम्हारी डांट सभी कुछ तब समझ पाई जब मैं खुद माँ बनी। इतनी तकलीफें, कितनी बार अपने जज्बातों पर काबू पाना, सब कुछ हंस हंस कर सह जाना, और गुस्सा होती थी और डांटती थी, उसके बाद जब तुम रो लेती थी तब शांत हो जाती थी और आगे बढ़कर गले भी लगा लेती थी। बिना बताए मेरे मन की बातें जान लेना, ये एक माँ के सिवा और कोई दूसरा नहीं कर सकता। मेरी विदाई हुई तब तुम कितना रोई थी, फिर भी कितनी बातें तूने पल में समझा दी थी। आज तुम नहीं हो लेकिन मन भर के आ रहा है, फिर भी मेरे लिए एक दिन नहीं है मातृ दिवस, मेरे लिए हर रोज माँ का दिवस होता है, क्योंकि मैं हर रोज अपनी उस माँ को याद करती हूँ जो तारा बनी हुई है। कहते हैं ना, बचपन में ही हम सुनते थे कि कोई गुजर जाता है तो वो ऊपर आसमान पर जाकर तारा बन जाता है। हर रोज एक कोशिश करती हूँ कि कोई तारा मुझे दिख जाए, कोई तारा टूटता हुआ मुझे दिख जाए और मुझे लगे कि ये मेरी माँ का आशीर्वाद मुझे मिल रहा है। मुझे आज भी याद है जो तूने मुझे संस्कार दिए, जो तूने मुझे शिक्षा दी, वो सब कुछ याद है। मैं कुछ भी नहीं भूली हूँ माँ। मेरा नया जीवन शुरू हुआ प्रणय बंधन के बाद, तुम्हारी हर पल याद आती। बहुत कम मिलना हो पाता तुमसे, क्योंकि उस टाइम ना कोई फोन के साधन थे, बहुत बहुत महीने गुजर जाते थे हमें मिले हुए। फिर भी जब भी मैं मिलती तो बहुत थोड़े टाइम के लिए मैं मिलती, और तुमने उस थोड़ी सी देर में भी मुझसे मिलकर खुश हो जाती और मुझे कहती, मैं बहुत खुश हूँ बेटिया कि तुम अपने परिवार में खुश हो। और जब तुम मुझे गले लगाती, मुझे लगता कि मुझे सारी मुरादें मेरी आप तुमने पूरी कर दी। माँ जिंदगी क्या है ये तो मैं जानने ही तब लगी थी जब मुझे प्रणय बंधन के बाद नया परिवार मिला, नए रिश्ते मिले, सभी के साथ हर दिन नया नया कुछ सीखने को मिलता। उस समय अपने मन की बातें मैं किसी से नहीं कह पाती थी, और बचपन से ही यही सुनती आई थी कि बेटी जिस परिवार में जाती है वही उसके माँ बाप होते हैं और वही उसका घर होता है। जिंदगी क्या है ये मैं तब भी नहीं समझ पाई थी, आज भी नहीं समझ पाई हूँ। ये जानने की कोशिश करती थी लेकिन तभी तुम इस दुनिया से चली गई, जहां से कोई लौट कर नहीं आता।
कुछ यादों के सिवा मेरे पास आपकी कोई ऐसी तस्वीर भी नहीं। आज के दिन कितना कुछ बदल गया है, हम पल पल की तस्वीरें अपने फोन से ले सकते हैं, हर एक लम्हा हम अपने फोन में कैद कर सकते हैं, लेकिन वो जो तुम्हारा प्यार था, बेशक तुम्हारी तस्वीर ज्यादा नहीं है हमारे पास, लेकिन हमारे मन में तुम बसी हो माँ। और तुम ही तो कहती थी कि बेटियां माँ की परछाई होती हैं, तो हम परछाई ही तो हैं तीनों बहनें। तुम्हारा अचानक यूं चले जाना मैं कभी भूल नहीं पाती। एक सपने जैसा लगता है मुझे जब तुम इस दुनिया को छोड़कर चली गई। मैं आज भी विश्वास नहीं कर पाती उस पर, फिर भी जब भी मैं उदास हुई मुझे ऐसा प्रतीत होता था कि तुम्हारा हाथ मेरे सिर पर है। माँ हो ना, मेरे हर सुख में भी दुख में भी तुमने मुझे आशीर्वाद दिया है माँ, ये मैंने खुद महसूस किया है। आज सब कुछ मेरे लिए एक सपने की तरह जरूर है, लेकिन तुमने मेरा हर कदम पर जो साथ दिया है, मुझे हर मुश्किल से उबारा है, मेरी जिंदगी संवर चुकी है, बहुत खुशहाल हूँ, परिवार बहुत खुशहाल है, ये सब कुछ तेरा ही तो आशीर्वाद है माँ। अब सब कुछ आईने की तरह साफ दिखता है, थोड़ी थोड़ी अब दुनिया समझने लगी हूं। माँ तो ममता, सहनशीलता, करुणा और न जाने कितने ही रूप हैं जो खुद में मैं ढूंढती हूं। मेरे लिए तो हर दिन माँ का दिन है, पिता का दिन है, फिर भी जाने क्यों लोग एक दिन में मातृ दिवस मनाकर खुश हो लेते हैं। शायद इसलिए क्योंकि वो अपने माता पिता को नहीं समझ पाते, और जब वो वृद्ध हो जाते हैं उनको वृद्धाश्रम में छोड़ आते हैं, तो वो एक दिन माता पिता के पास जाकर मातृ दिवस पितृ दिवस मना लेते हैं। मैं क्या कहूँ, मेरे पास कोई शब्द ही नहीं है। दिल की गहराइयों से बार बार नमन करती हूँ माँ, तुम जहां भी हो यूं ही हर कदम पर मेरे सिर पर अपना हाथ रखना और मुझे आशीर्वाद देती रहना। चलते चलते कुछ लिखा है, उन पंक्तियों को तुम्हारे तक पहुंचाना चाहती हूं हाथ जोड़कर। वो परमपिता परमात्मा जरूर सुनेगा और तुम्हारे पास ये पंक्तियां पहुंचेंगी और मुझे तुम्हारा आशीर्वाद मिलेगा, ये मेरा यकीन भी है। इतनी जल्दी क्या थी मुझसे अपना दामन छुड़ाने की, पल में पराया करने की और खुद पराया हो जाने की। इतनी जल्दी क्या थी मुझसे अपना दामन छुड़ाने की, पल में पराया करने की और खुद पराया हो जाने की। ये जो आंचल है ना, ये मुझे हर मुश्किल से बचाता था। ये आंचल मुझे हर मुश्किल से बचाता था, सर्दी गर्मी बरसात या फिर पतझड़ की सौगात, हर मौसम में माँ तेरा ये आंचल ही काम आता था। इस आंचल की ताकत को हर कोई पहचानता था, कौन अपना कौन पराया, हर बात ये आंचल बतलाता। कैसे भूलूं उस छांव को जिसने बचाया हर पल धूप से,
कैसे भूलूं उस छाओं को जिसने बचाया हर पल धूप से। पल्लू की गांठ जब खुलती थी, बिलखती थी जब मैं भूख से। हर वहशत भरी नजरों से इस दामन ने बचाया था, गर्भ के आवरण में छिपाकर मेरा जीवन सजाया था। इस पल्लू के सहारे जब से सीखा कदमों ने चलना, ख्वाबों को पूरा करना और मंजिल अपनी पा लेना। जब जब दिल जख्मी होता है आंख मेरी भर आती है, जब जब दिल जख्मी होता है आंख मेरी भर आती है, अपने आंचल को ओढ़ूं तो, अपने आंचल को ओढ़ूं तो याद तेरी महकाती है। सत सत नमन माँ, दिल से श्रद्धांजलि। जहाँ भी हो अपना आशीर्वाद हम बहनों पर बनाए रखना।